दरबार आलिया बेरा शरीफ ने आज तरीके इंसाफ में जो शमूलियत का ऐलान किया है मैं इसके ऊपर पीर साहब का अमीन अस्ताद साहब का पीर फारूक साहब साहब का और तमाम बरदरान का और जो फैमिली है उसका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो बेरा शरीफ की तारीख है ये कि छुपी हुई नहीं है जिस तरह से आपको पता ही है कि इस बर सगैर पाकों हिंद में फिर इस वक्त हमारे जो अजला है जेल में और रावलपिंडी डिवीजन है सरगोदा है ये सारे तो है ही लेकिन इनके जो मतदीन हैं वो ओवरसीज तक फैले हुए हैं और जो इनका एक किरदार रहा है तहरीक पाकिस्तान में 1906 से ये जो फैमिली है ये जो खानदान है ये बहुत ही अहम किरदार अदा करता रहा है हिंदुस्तान की सियासत में और उसके बाद पाकिस्तान की सियासत में और पीर मोहसन शाह साहब भी मेरा ख्याल यहीं पे हैं और तमाम लोगों ने इस ये जो खानदान है हम लोग तो वसीले वाले लोग हैं हम तो वसीला मान के चलने वाले लोग हैं और जिस तरीके से ये आज खानदान शामिल हुआ है तरीके इंसाफ में ये इस अमर का भी सबूत है कि इमरान खान की जो क्यादत है ये बात सबके सामने है जिस तरह से इमरान खान ने पाकिस्तान के अंदर हरमत रसूल सलील आसलम और दीन के लिए और जो यहाँ पे इस्लाम के लिए जो आलमी खदमात सर अंजाम दी वो भी आपके सामने हैं शाह महमूद क्रैशी साहब बैठे हैं ये वज़ीर खारजा थे वो जो यूनाइटेड नेशन्स में तकरीर जो इमरान खान ने की उसके बाद हमारे फॉरन ऑफिस ने जो शाह महमूद क्रैशी साहब की सरकर्दगी में जिस तरीके से आलमी सतह के ऊपर जो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्स वसलम की हरमत का मामला उठाया वो आपके सामने है और मैं आपको बिल्कुल यकीन से कह सकता हूँ कि इमरान खान की रग रग में जो इश्क रसूल का जिसको हम कहते हैं ना जो एक फलसफा है वो इमरान खान की रग रग में है